अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं सिर्फ़ और सिर्फ 26,000 रुपये में ये कोटा है जो एक दांत पे है और 37 की हाइट है। हाइट नाप के वीडियो मांग सकते हैं ताकि आप लोग का जो भी डाउट है वो डाउट क्लियर हो जाएगा और एक्चुअल हाइट भी आप लोगों को पता चलेगी दोस्तों। और माशाल्लाह चीज़ बहुत ही लाजवाब है। किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग बात कर सकते हैं। 50 से 55 केजी वज़न आएगा दोस्तों। और आसाराम भाई के गाड़ियाँ आते रहते हैं मुंबई, कोकण, पुणे वगैरह में। अदर सिटीज़ वाले भी कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों के अपने नाम और लोकेशन के हिसाब से, तो आपको प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स दे देंगे। क्वालिटी आप लोगों के सामने है। कान की लंबान वगैरह देखिए, गला पट्टी देखिए, फुल एक्टिव मेल है दोस्तों। तो जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं दोस्तों आसाराम भाई से। और अगर किसी का प्लान नहीं है इसके लिए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। एंजॉय द वीडियो गाइज एंड अगेन डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।